हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हमारे एक छोटे से ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। देखिए, आज बहुत पानी बरसा हुआ है। एकदम मौसम साफ़ है, कोहरा पानी नहीं है, कोहरा एकदम नहीं। और पानी देखिए, पूरा पानी पानी हो गया है, ठंडा लग रहा है। आपके यहाँ रात में पानी बरसा है कि नहीं बताइएगा कमेंट में।